वेलकम दोस्तों। आज ये वीडियो में जानने वाले हैं डाइकिन कंपनी का डक्टेबल एसी है, थ्री फेस कंप्रेसर है। इसका टोटली हम आउटडोर का कनेक्शन के बारे में जानने वाले हैं। जैसा कि आप देख सकते रहेंगे, ये हमारे पास कॉन्टेक्टर है, एसपीपीआर है, पूरा कंट्रोल यहाँ पे कंपनी का वायरिंग दिया हुआ है। शायद इसमें आपको समझ में ना आए, सामने भी देखेंगे तो शायद इसमें भी आपको समझ ना आए, क्योंकि नया जो लोग रहते हैं उनको समझ में नहीं, ज़्यादा वायर रहते हैं तो कन्फ्यूज जाते हैं कौन सा वायर कहाँ जा रहा है, क्या जा रहा है। इसमें देख सकते हैं कॉन्टेक्टर लगा हुआ है, एसपीपीआर यानी सिंगल फेस प्रिंटर रिले लगा हुआ है, कुछ कनेक्टर्स वगैरह लगा हुआ है। पूरा कंट्रोल्स का वायरिंग इस तरह से कितना ज़्यादा दिख रहा है। बट हमने जो है डायरेक्टली सिंपल तरीके से वायरिंग अपने तरीके से बताया है, किस तरह से कौन सा वायर कहाँ जाता है, कैसे वर्क करता है, पूरा डिटेल्स में बताया हुआ कंट्रोल्स का। तो आप पूरा वीडियो देखिए, आपको जरूर कुछ जानकारी मिलने वाला है। तो आप देख सकते रहेंगे मेन जो हमारा पावर यहाँ से स्टार्ट होता है। यहाँ पर हमने ब्रेकर लगाया है, ये ब्रेकर से स्टार्ट होता है। डाइकिन में जो आता है हमारा नॉर्मल, दूसरा अगर कोई कंपनी का रहेगा तो उसमें आपको RYB ऐसा कलर कोड लिखा रहता है, बट डाइकिन में जो है ऐसा नहीं लिखा हुआ है। डाइकिन का जो मेन पावर रहता है, कनेक्टर रहता है, RSTN लिखा हुआ रहता है। यहाँ से देख सकते रहेंगे ये तीनों हमारा फेस है, RST तीनों फेस है। ये हमारा ब्लैक कलर का न्यूट्रल है। और कंप्रेसर जो है हमारा थ्री फेज का कंप्रेसर है, देख सकते रहिए थ्री फेज का कंप्रेसर है। ये हमारा कॉन्ट्रैक्टर है, 4 पोल कॉन्ट्रैक्टर है। ये 3 पोल नहीं है, 4 पोल कॉन्ट्रैक्टर, जैसा कि आप देख सकते रहेंगे। ये हमारा है L1, L2, L3, और ये हमारा दो NC पॉइंट है। NC पॉइंट हमारा अभी खाली है, यूज किया गया है हमारा पे CP A1 A2 आता है। यहाँ पे A1 A2 रहता है कॉन्ट्रैक्टर, ये हमें यूज किया गया है। तो देख सकते रहेंगे यहाँ से L1, L2, L3, यहाँ से ये जो है तीनों फेस पावर आया। यहाँ से डायरेक्टली जो है हमारा पावर दे दिया गया। यहाँ पे पावर आकर होल्ड रहता है, जैसे हम लोग जानते हैं कॉन्ट्रैक्टर के पास पावर होल्ड रहता है। जैसे यहाँ पर CP पावर आता है, ये हमारा कॉन्ट्रैक्टर ऑन होता है, फिर यहाँ पे पावर जाता है। कॉन्ट्रैक्टर के A1 जो पावर रहता है, A1 रहता है। यहाँ से न्यूट्रल जो डायरेक्ट पावर दिया गया है, यहाँ से न्यूट्रल जो दे सकते हैं डायरेक्ट पावर दिया गया रहता है। CP पावर जो हमारा आता है कब, जब पूरा कंट्रोल सर्किट पूरा करता है, रिमोट टेम्परेचर के हिसाब से सेट रहता है, तब जाके हमारा CP पावर आता है। ये हम समझते हैं कैसे कैसे वर्क करता है। तो देख सकते रहेंगे, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते रहेंगे, यहाँ पे कॉन्ट्रैक्टर, SPPR, कंडेंसर फैन, कनेक्टर्स, दो कनेक्टर्स लगे रहे हैं। कम्युनिकेशन कनेक्टर है, HP LP ये लगा हुआ है। और यहाँ से हमारा आउट हो जाता है, इंडोर के लिए पावर जाता है। और यहाँ पे देख सकते रहेंगे, फिर हम समझते हैं। तो यहाँ पे मैंने कंट्रोल जो है ये पूरा मिल गया है। और यहाँ से यही देख सकते रहेंगे तीनों फेस जो है डायरेक्टली जो उठा करके कनेक्टर से, यहाँ से जो कॉन्ट्रैक्टर रहता है कॉन्ट्रैक्टर से उठा करके डायरेक्टली जो पावर हमारा SPPR को दिया है। SPPR क्या हो जाता है, सिंगल फेस प्रिंटर रिले है। ये यहाँ से तीनों फेस पावर यहाँ पर जाता है। ये क्या करता है, यहाँ पर तीनों फेस यहाँ पर मॉनिटर करेगा, तीनों फेस यहाँ पर कॉन्ट्रैक्टर के पास इन हो रहा है या नहीं हो रहा। अगर हमारा यहाँ से पीछे से मेन ब्रेकर रहता है, यहाँ से पावर अगर कोई सा भी अगर इन नहीं हो, सही प्रॉपर नहीं है, कोई भी पावर मिस हो गया, वीक हो गया, पावर सही तीनों फेस नहीं आ रहा है, तो क्या होगा, हमारे कॉन्ट्रैक्टर को ऑन नहीं होने देगा। कैसे ऑन नहीं होने देगा, ये हम सर्किट समझते हैं। यहाँ से तीनों फेस डायरेक्ट हमारा यहाँ पर आ गया, ये मॉनिटर करेगा, इसको मालूम चल गया हाँ इसमें तीनों फेस आ रहा है या नहीं आ रहा है। तो कैसे यहाँ पर पावर आता है, ये हम समझते हैं। और यहाँ पर देख सकते रहेंगे L1, L2, L3 तीनों फेस है। यहाँ से क्या हुआ है, L1 जो पावर आता है मेन हमारा आ जाता है 15 पर नंबर पर आ जाता है। यहाँ पर 3 पॉइंट आते हैं, 15, 16, 18। यहाँ पे क्या हुआ, अभी L1 जो पावर यहाँ से उठा करके आ जाता है हमारा 15 नंबर पर आता है। और यहीं से लूप करके दे दिया जाता है एक हमारा, देख सकते रहेंगे कहाँ पर आ रहा है, LP प्रेशर पर जाता है। LP प्रेशर स्विच जो रहता है यहाँ पर जाता है। LP प्रेशर स्विच पे यहाँ पे इन हुआ 15 नंबर से, SPPR है। यहाँ से LP प्रेशर स्विच से इन हुआ और यहाँ से आउट होता है, जो ये हमारा आ जाता है कम्युनिकेशन जो कनेक्टर है यहाँ पर रहता है, 2 नंबर पॉइंट पे आता है। यहाँ से 2 नंबर पॉइंट से निकल करके ये हमारा चला जाता है सीधा इंडोर में जाता है। ये हमारा ये हमारा जो LP प्रेशर स्विच है, ये हमारा PCB इंडोर में जो PCB लगा रहेगा वहाँ पे LP प्रेशर स्विच लिखा है, वहाँ पे जाकर के कनेक्ट रहेगा। ये हमारा LP प्रेशर स्विच जो है कनेक्ट रहेगा। यहाँ से देख सकते रहेंगे आया। अभी यहाँ पे LP प्रेशर स्विच जो यहाँ पे कनेक्ट है, ये क्या करेगा, हमारा रूम में टेम्परेचर अगर हम सेट कर दिए, यहाँ पर हमने 20 डिग्री से टेम्परेचर सेट कर लिया और रूम में गर्म बढ़ा 20 डिग्री आया, तो यहाँ से क्या करेगा, यहाँ से पावर PCB घुमा करके दे देगा। यही पावर घुमा करके दे देगा हमारा CP पावर आता है, जिसे हम CP कंप्रेसर पावर कहते हैं। यहाँ से पावर उठा करके दे देगा यहाँ पर PCB जो इंडोर का काम करेगा। यहाँ पे आया CP पावर आया, देख सकते रहेंगे ये 5 नंबर पर आ रहा है। आउटडोर में जो हमारा 5 नंबर पर आ रहा है। यहाँ से क्या हो रहा है, घूम करके देख सकते रहेंगे ये आ रहा है हमारा कहाँ पे, कंप्रेसर के
जो हमारा A2 टर्मिनल रहता है कॉन्टेक्टर का, यहाँ पर आ रहा है, CP पावर यहाँ पर आ रहा है। देख सकते रहेंगे कैसे सर्किट वर्क किया, फिर समझ आते हैं। यहाँ पर CP पावर आया, कॉन्टेक्टर ऑन होगा, फिर कंप्रेसर हमारा वर्क करेगा। तो ये जो हमारा SPPR कैसे काम किया, कैसे मॉनिटर सिंगल फेस प्रिंटर वर्क किया, आप समझ सकते रहे। यहाँ से फिर समझ आते हैं, यहाँ पर हमारा तीनों फेस यहाँ पर पावर आया, यहाँ से जो है फेस पावर उठाया, यहाँ पर 15 नंबर पे गया। ये 15 नंबर क्या करेगा हमारा, यहाँ से फेस डायरेक्टली जो हमारा फेस जा रहा है LP प्रेशर स्विच को जा रहा है, LP प्रेशर स्विच को जाएगा, LP प्रेशर स्विच से निकल करके 2 नंबर पॉइंट पे आएगा कम्युनिकेशन का, यहाँ से निकल करके जाएगा हमारा इंडोर PCB में। इंडोर PCB पे जो LP प्रेशर स्विच लिखा, LP लिखा रहेगा वहाँ पर लगेगा। फिर यहाँ से क्या करेगा, यहाँ से टेम्परेचर सेट जो भी करेंगे, यहाँ से मॉनिटर वगैरह फेस वगैरह प्रॉपर रहेगा, कुछ नहीं रहेगा। तो यहाँ पर क्या होगा, CP पावर वापस आएगा, CP यहाँ से छोड़ेगा, ये कंप्रेसर पावर है। कंप्रेसर पावर यहाँ पर 5 नंबर पाएगा, 5 नंबर से टर्मिनल से निकल करके ये हमारा CP कंप्रेसर को आ गया। यहाँ पर जो है क्या होगा, ये चेक करेगा। यहाँ पर जैसे चेक किया, हमारा गैस कम है या ज़्यादा है, अगर लो प्रेशर रहेगा तब हमारा यहाँ से पावर आएगा, यहाँ पर रुक जाएगा, इंडोर में नहीं जाएगा, इंडोर में पावर नहीं जाएगा। और ना ही यहाँ पे हमारा कंप्रेसर पे यहाँ पे भी हमारा पावर आएगा। तो इससे क्या होगा, एरिया जिसमें जी LP, यहाँ पे LP पावर रुका हुआ है, LP से यहाँ से पावर नहीं जा रहा है इंडोर में, इंडोर में LP पावर नहीं जाएगा, तो उसमें एरियर भी शो करेगा, LP करके एरियर शो करेगा डिस्प्ले में यहाँ से। तो LP में शो करेंगे तो हम चेक करेंगे हमारा गैस कम है, क्या है प्रॉब्लम है, यहाँ पर हम पावर चेक करेंगे LP प्रेशर स्विच पे। अगर हमारा गैस सही रहेगा तभी यहाँ से हमारा आगे पावर जाएगा। उसी तरह से ये 18 नंबर दे सकते हैं, ये हमारा जो 18 नंबर पॉइंट है। यहाँ से मेन जो हमारा एक फेस तो इन हुआ है, यहाँ पर 15 नंबर इन हुआ है, और 18 नंबर रहता है ये NC रहता है, ये हमारा NONC रहता है। यहाँ से ये हमारा जब पावर या फेस वगैरह सब कुछ प्रॉपर रहेगा तब यहाँ से 18 नंबर आउट करेगा। ये 18 नंबर जो हमारा आउट करेगा, ये हमारा जाएगा 3 नंबर पॉइंट पर जाएगा, देख सकते हैं, ये हमारा 3 नंबर पॉइंट पर जाएगा। ये हमारा जाएगा इंडोर में जाएगा। इंडोर में कहाँ पर जाएगा, इंडोर में हमारा PCB जो लगा रहता है वहाँ पर SPPR लिखा रहेगा, SPPR PCB लिखा रहेगा, तो ये डायरेक्ट वहाँ पर कनेक्ट करेगा। जिससे होगा क्या, वो सेंस करेगा हमारा PCB में पावर, जो हमारा तीनों फेस पावर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। यहाँ से जो है तीनों फेस पावर हमारा प्रॉपर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये हमारा यहाँ 18 नंबर से आउट होगा। यहाँ से देख सकते हैं, ये हमारा जाएगा PCB में जाता है, PCB में SPPR लिखा रहता है, वहाँ पावर जाता है। और यहाँ पर जो है हमारा कंडेंसर फैन के लिए किस तरह से कनेक्शन रहता है, ये हम समझ लेते हैं। कंडेंसर फैन जो मोटर रहता है ये सिंगल फेस है, और यहाँ से जो हमारा न्यूट्रल डायरेक्ट दिया गया रहता है, न्यूट्रल यहाँ से हमारा डायरेक्ट दिया रहता है, और यहाँ से लूपिंग जो है हमारा कर दिया गया है, ये हम आगे समझेंगे, कभी कंडेंसर फैन के लिए समझते हैं। यहाँ से न्यूट्रल डायरेक्ट मिला हुआ है। यहाँ पे कंप्रेसर, जब कंप्रेसर हमारा ऑन होगा, जैसे हमारा कंप्रेसर चालू होगा, जैसा कि यहाँ CP पावर आ रहा है, ये होल्ड होगा, यहाँ से कंप्रेसर चालू हुआ, यहाँ से फेस पावर जो उठा लिया गया, कंप्रेसर कॉन्टेक्टर रहता है, कॉन्टेक्टर से आउट से जो है कंप्रेसर का पावर उठा लिया गया रहता है। ये आता है हमारा 1 नंबर पॉइंट पर रहता है। ये कनेक्टर जो है 1 2 3 4 5 है, जैसा कि आप देख सकते रहेंगे, ये 5 है। तो यहाँ पे क्या है, 1 नंबर पे आ रहा है, देख सकते रहेंगे येलो यहाँ पर आ रहा है, यानी कि न्यूट्रल ऑलरेडी हमारा कंडेंसर फैन को मिला हुआ है। यहाँ से हमारा फेस मिल जाएगा, फेस मिलेगा, फेस न्यूट्रल मिलेगा, इसके अंदर कैपेसिटर लगा रहेगा, रनिंग स्टार्ट करे काम करेगा। यहाँ देख सकते रहेंगे, ये हमारा कंडेंसर फैन है, वर्क करेगा, यानी कि जैसे हमारा कंप्रेसर जब वर्क करेगा तभी हमारा कंडेंसर फैन वर्क है। कंडेंसर फैन और कंप्रेसर दोनों एक साथ में ही वर्क करेगा। कैसे, क्योंकि यहाँ से आउटपुट से ही जो हमारा फेस पावर कंडेंसर फैन मोटर को भी जा रहा है। तो ये हो गया हमारा कंप्रेसर कंडेंसर का फैन का वार। LP का वार हमने समझ लिया। HP प्रेशर स्विच है, HP प्रेशर स्विच का हम समझते हैं कैसे पावर होता है, कहाँ जाता है, देख सकते रहिए। यहाँ पर जो हमारा ये PCB यहाँ पर जो इंडोर रहता है, ये इंडोर यहाँ पर है, इंडोर PCB है। PCB को ऑन करने के लिए हमारा आउटडोर से ही पावर जाता है, देख सकते हैं। यहाँ पे जो फेस है न्यूट्रल है, यहाँ से आउटडोर से ही पावर जाता है। यहाँ से कैसे जा रहा है हम समझ जाते हैं, आपको देखते हैं। ये देखिए, ये हमारा 4 नंबर और 3 नंबर, 2 नंबर और 3 नंबर एक ही पॉइंट है। कैसा, यहाँ से न्यूट्रल है, ये देख सकते रहेंगे 2 नंबर पर हमारा न्यूट्रल जा रहा है। ये न्यूट्रल पॉइंट जो है हमारा 3 नंबर को शॉर्ट करके लूप किया रहता है, वायर यहाँ से लूप किया हुआ है। यहाँ से ये न्यूट्रल पावर जो हमारा डायरेक्टली जो है PCB को गया है। यहाँ से न्यूट्रल पावर जो रहता है डायरेक्टली हमारे PCB को जाता है। PCB को ऑन करने के लिए न्यूट्रल चाहिए और फेस भी चाहिए। फेस भी जो है हमारा यहाँ से डायरेक्टली जो है, देख सकते हैं टर्मिनल से यहाँ से डायरेक्ट जो है हमारा फेस और न्यूट्रल डायरेक्ट हमारा इंडोर को जाता है PCB को ऑन करने के, क्योंकि अंदर रहता है हमारा ब्लोअर मोटर वगैरह रहता है, चालू करने के लिए कंट्रोल चाहिए। यहाँ से फेस न्यूट्रल हमारा इंडोर के लिए जाता है, वर्क करता है, देख सकते रहिए 4 और 5 यहाँ से फेस न्यूट्रल जा रहा है। और यहाँ से जो है ये देख सकते रहिए 4 नंबर पॉइंट है,
हमारे एचपी प्रेशर को पावर बाकी था। इसमें सेपरेट सेपरेट अलग अलग दिया हुआ है। ज़्यादातर एयर कंडीशन में जो रहता है हमारा, ये एलपी और एचपी दोनों सीरीज में रहता है। जैसा कि यहाँ से पावर हमारा एलपी प्रेशर को यहाँ से क्या होगा, एचपी को भी कनेक्ट हो जाता है। बट इसमें जो है डाइकिन में डक्टेबल एसी, इसमें अलग अलग कर दिया गया है, देख सकते रहेंगे यहाँ से अलग अलग कर दिया गया है। यहाँ से एसपीपीआर से डायरेक्ट पावर हमारे एलपी में गया, एलपी से हमारा उठा करके यहाँ पर पीसीबी जा रहा है। और एचपी को प्रेशर जो है, एचपी को प्रेशर जो डायरेक्ट यहाँ से जा रहा है, डायरेक्ट ही जो एचपी प्रेशर को जा रहा है, फेज जा रहा है, और यहाँ से आउट होकर के 1 नंबर पॉइंट से ये हमारा पीसीबी में जाएगा, इंडोर के पीसीबी में जाएगा। यहाँ पे एचपी पॉइंट लिखा रहेगा, इस पीसीबी में जाएगा। ये हमारा पीसीबी जो मॉनिटर करता है, एलपी और एचपी को दोनों को मॉनिटर करता है। अगर हमारा एचपी प्रेशर का यहाँ से पावर यहाँ से फेज जा रहा है, ये फेज जा रहा है यहाँ पे, अगर ये फेज वापस हमारा 1 नंबर से पीसीबी में नहीं जा रहा है, तो हमारा पीसीबी एचपी का एरियर शो करेगा। एचपी प्रेशर, हाई प्रेशर जो रहता है एचपी में से जाता है हाई प्रेशर का एरियर शो करेगा। और यहाँ से जो है हमारा डिस्प्ले में एरियर शो करेगा, दिखाएगा एचपी प्रेशर शो कर रहा है। जैसा कि हमारा जो डिजिटल रिमोट लगाता है, डिजिटल रहता है, उसमें शो करता है एचपी और एलपी शो करता है एरियर। गैस कम होने पर एलपी शो करेगा, गैस हाई ज़्यादा होने पर एचपी शो करता है। कैसे करता है, यहाँ से होता है। यहाँ से जब हमारा पावर नहीं जाएगा तो समझ जाएगा हाँ एचपी में कुछ प्रॉब्लम है, तो यहाँ से हाई प्रेशर का एरियर शो कर देगा। एलपी से पावर यहाँ से आउट नहीं हो रहा है, तो यहाँ पर जो रिमोट रहता है यहाँ पे हमारा एलपी का एरियर शो करेगा, लो प्रेशर शो करेगा। तो इस तरह से टोटली हमारा आउटडोर का कनेक्शन डायग्राम रहता है, जैसा कि आप देख सकते रहेंगे। ये वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, एक साथ में पूरा बनाने लगेंगे तो नेक्स्ट पार्ट में हम जो इसका इनडोर का कनेक्शन आपको समझा देंगे, इनडोर का किस तरह से रहता है। तो आशा करता हूँ आपको जरूर कोई जानकारी मिला है। ये वीडियो का फीडबैक दीजिए, क्या अच्छा लगा, क्या नहीं लगा है, और क्या चीज़ के बारे में जानकारी चाहते हैं। इसी तरह से हमारा सभी टाइप के हम 1 by 1 एसी के कैरियर, ब्लू स्टार पैकेज, योर डाइकिन, सभी का हम जो है वायरिंग डायग्राम कनेक्शन इस तरह से बनाने वाले हैं, जानने वाले, सीखने वाले हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो हमसे जुड़े रहें, हमारे चैनल सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद जो बेल आता है, ऑल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर करें। ये वीडियो आप अदर नए टेक्नीशियन लोग के पास शेयर करें, जो लोग कोर्सेज कर रहे हैं, ये फील्ड में आना चाहते हैं, नए लोग हैं, आप इन लोग हेल्प जरूर करें। आज आपका दिन शुभ हो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।